अभी हम लोग थोड़ा बाहर जा रहे हैं घूमने के लिए, तो आपको दिखाएंगे नेहरू पार्क। हम लोग आज नेहरू पार्क में घूमने आए हैं। ये है गुवाहाटी का नेहरू पार्क। अंदर में बहुत अच्छा है, लेकिन अभी नो एंट्री है, इसीलिए हम लोग बाहर से ही देख के वापस जाएंगे और थोड़ा बहुत खा लेंगे। यहाँ पे बहुत अच्छा खाना भी मिलता है। ये देखिए राजा की तरह बैठे हुए हैं ये लोग, सो रहे हैं अभी। तो डिस्टर्ब नहीं करना, डिस्टर्ब करने से उन लोगों को गुस्सा आ जाएगा, फिर बाद में मुझे ठोक देगा। कितना सारा डक है, देखिए कितना डक है, बहुत है। उधर देखिए डक ही डक, सबका कलर एक ही है, वाइट। देखिए आ रहे हैं आराम से। अंकल को देखिए, उन लोगों को खाना भैया क्या क्या डाल रहे पता नहीं। ये क्या है भैया? ये वाला काला खट्टा, ये जामुन हो गया, रेडी गोला बन गया। ये देखिए हम लोग का बच्चा भी टेस्ट कर रही है, कैसा है जी खाने में? कैसा है बोलो, गोला कैसा बनाया? ये देखिए हम लोग का दिखा रही है, काला खट्टा, मतलब खट्टा ही लग रहा होगा, मिक्स है कॉकटेल। हम लोग आगे है बेली व्यू, ये है बेली व्यू। यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगता है। हम लोग रनिंग करने भी आते हैं फिटनेस के लिए। देखिए झरना का पानी कितना तेजी से आ रहे ऊपर से, पहाड़ के ऊपर से। ये देखिए झरना का पानी कितना तेजी से आ रहा है ऊपर से, पूरा बहुत ऊपर से आता है ये पानी रनिंग करने के लिए। सुबह इतना भीड़ होता है कि क्या बोलूँ, इतना साइकिलिंग के लिए लोग आते हैं, रनिंग के लिए आते हैं, वॉकिंग के लिए बहुत लोग आते हैं यहाँ पे सुबह।